जय श्री श्याम फ्रेंड्स। जैसे कि विंटर स्टार्ट हो चुके हैं तो मैंने सोचा कि बेसन का हलवा बना के खिलाया जाए और अपने यूट्यूब फैमिली के साथ भी शेयर किया जाए। तो करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए। 1 कटोरी बेसन, 1 कटोरी दूध, 1 कटोरी घी, देसी घी, 1 कटोरी चीनी और कुछ ड्राई फ्रूट्स। तो सबसे पहले अब मैं गैस को ऑन करती हूँ और इसमें घी डाल लूँगी। घी अब गर्म हो चुका है। ये बेसन का हलवा थोड़े से ट्विस्ट के साथ है कि अभी इसमें हम दूध डाल देंगे। दूध को गर्म होने दो, थोड़ा सा बॉईल होएगा तब हम इसमें बेसन डाल देंगे। ये दूध अब बॉईल हो चुका है। अभी हम इसमें बेसन डालेंगे अपना, जो कि मैंने 1 कटोरी ही लिया है। इसको कॉन्टिन्यूसली हिलाते जाएंगे, नहीं ये चिपक जाएगा। इसको नीचे चिपकने नहीं देना। तो अभी हम इसको मीडियम आंच पे अपना पकाना शुरू कर देंगे। इसको ब्राउन होने तक हमने भूनते जाना है और कॉन्टिन्यूसली इसके हिलाते जाना है। और एक साइड में क्या करूँगी, अभी इसकी चाशनी भी तैयार कर लूँगी, जिसके लिए मैं 2 कटोरी पानी, एक साइड मैंने अपना बेसन रख लिया है भूनना और कॉन्टिन्यूसली हिलाती जाऊँगी। दूसरी साइड में अपनी चाशनी तैयार कर रही हूँ, जिसके लिए मैंने 2 कटोरी पानी और उसमें 1 कटोरी चीनी। चीनी मैंने थोड़ी सी कम ली है क्योंकि बेसन हल्का होता है, नहीं तो चीनी ज़्यादा हो जाएगी। अब बेसन थोड़ा सा कलर चेंज कर रहा है, इसको हम हिलाते जाएंगे और भूनते रहेंगे कॉन्टिन्यूसली। और चाशनी हमारी तैयार हो चुकी है। अब इसको हम भूनेंगे। अभी ये कलर चेंज हो जाएगा, मैं दिखाती हूँ, ये ब्राउन कलर हो जाएगा इसका। तो आप देख सकते हैं ये हलवा जो बना रहे हैं, ये बेसन जो है ये ब्राउन होना स्टार्ट हो गया है। जो बेसन का हलवा है वो काफ़ी फ़ायदे करता है, ये इंस्टेंट एनर्जी देता है। और जैसे कि जिसको कभी बंदे को खांसी की प्रॉब्लम हो तो खांसी में भी ये ले सकते हैं। ये कफ से भी काफ़ी ज़्यादा रिलीफ देता है। ये कलर अब चेंज हो चुका है। स्टार्टिंग में इसको कॉन्टिन्यूसली हिलाते रहें। ये थोड़ा सा पहले स्टार्टिंग में लगता है, जब ये भूनता जाएगा तो ये नीचे लगना बंद हो जाएगा। ये थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग ज़रूर है, बट जब अभी आप इसको बना के टेस्ट करोगे आपको अपना टाइम वर्थ लगेगा कि यहाँ कुछ बना है। टेस्ट बहुत अमेजिंग आता है इसका, और ये होता भी काफ़ी हेल्दी है। अब हमारा बेसन बिल्कुल भून के तैयार हो चुका है। अब इसमें मैं क्या करूँगी, थोड़ी थोड़ी करके चाशनी डालनी शुरू करूँगी। गैस को कर दूँगी 2 मिनट के लिए बंद और चाशनी डालूँगी। स्लोली स्लोली डालें चाशनी। ये हलवा मुझे मेरे मदर इन लॉ ने सिखाया था और इसका टेस्ट इतना अमेजिंग है, इतना अच्छा। और इसको गैस को अब हम ऑन करके दोबारा से इसको करेंगे शुरू भूनना। कौन कितनी देर भूनना है इसमें? जब तक ये थिक ना हो जाए। अब इसको फिर से गैस ऑन करके भूनना स्टार्ट कर दिए। अभी फिर से इसको दोबारा से भूनेंगे चाशनी डालने के बाद। अभी ये लगभग 5 से 7 मिनट लेगा। ड्राई फ्रूट्स आप ऐड कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी का कोई भी। मैं इसमें बादाम और काजू डाल रही हूँ और हमारा हलवा खाने के लिए बिल्कुल रेडी है विंटर्स में। ये सर्दी में खाने वाला हलवा है और ये काफ़ी शरीर को गर्मी भी देता है। हलवा हमारा रेडी है खाने के लिए। गैस कर रही हूँ बंद। और इसको आप सर्व कर सकते हैं। ये इंस्टेंट है, टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लेता है बट लेकिन है इंस्टेंट, बहुत जल्दी रेडी हो जाता है। लगभग 10-15 मिनट में रेडी हो जाता है। सो ये सर्व कर दिए। सो दिस इज़ रेडी। और हलवा बहुत यमी दिख रहा है यार। चलो, थैंक यू गाइस फॉर वाचिंग दिस वीडियो। और आप एक बार ज़रूर इसको बना के ट्राई करना, आपको कैसा लगा ये हलवा। और हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये हलवा कैसा लगा। बनाने के बाद हमें कमेंट ज़रूर करें आप।